morning to all of you. Myself Amit Jala from Ma Asapura School. Today in this video I will continue subject economics of standard 11. Chapter number 6 market. आज का हमारा question है वो है meaning of perfect competition and its characteristics. Start करते हैं according to Mrs. Robinson. Perfect competition exists where the demand of the products of the producer totally depend on its price. Perfect competition का existence वहाँ पे होता है जहाँ पर product जो है produce की जा produce production होता है product का, तो वहाँ पर demand जो है वो totally depend होती है किसके ऊपर, price के ऊपर. That is called perfect competition. First characteristics of numerous buyers and sellers. This market is a large number of buyers and sellers of the numerical seller. This way, market can the large number of buyers hote hai and sellers hote hai. A single seller is a very small part of the market. Single seller market can the small supply karta hai, due to which they cannot control or monopolize wholesale market. Wo puri ki puri market ke upar supply nahi kar sakta ya monopolize nahi kar sakta. Neither can influence the market price and market price के ऊपर वो effect भी नहीं डाल सकता. एक example दिया गया है, in a wheat farm the increase or decrease in production of the single farm will not affect the total production of the wheat. Wheat के एक farm में जो wheat का production होता है वहाँ पर production increase हो या decrease हो लेकिन wheat के total production के ऊपर कोई effect होती नहीं. Similarly, the buyers also are numericals, so they also cannot influence the market price. जिसमें buyers जो है numericals होने के कारण sellers की तरह buyers भी जो है goods की market price के में market price पर change नहीं कर सकते या demand में changes के द्वारा जो है वो effect डाल सकते नहीं. Point number two, identical product. Identical product means a product having a similar features. आइडेंटिकल प्रोडक्ट यानी कि प्रोडक्ट को सिमिलर फीचर्स हो, फॉर्म्स, शेप, कलर, टेस्ट, वेट एंड क्वालिटी. द प्रोडक्ट बीइंग अ सिमिलर इन अ मेजर एस्पेक्ट आर रिफर्ड टू द आइडेंटिकल और सिमिलर प्रोडक्ट. उस तरीके से गुड्स में सब कुछ एक जैसा ही होता है एंड सिमिलर प्रोडक्ट की तरह वो पहचाना जाता है. Therefore, they can be taken as a substitute of each other. Market में सब कुछ सेम होने के कारण producer, seller various price जो है वो ले सकते नहीं. तो इस तरीके से identical product यानी कि same to same product. Point number three, free entry and exit of firm. Here there is no restriction on the entry or exit of firm. इसमें कोई भी पर्सन बिजनेस करने के लिए जुड़ सकता है, एंटर भी कर सकता है और कभी भी उसको ठीक लगे तब जो है वो निकल भी सकता है. When the firm are the gaining abnormal profit, never firm are free to enter the market and similarly. अगर firm profit कर रही है तो freely जो है वो आ सकती है and loss कर रही है तो freely जो है वो निकल भी सकती है. When the firm are suffering from the abnormal losses, they are free to exit the market. अगर abnormal loss हो रहा है तो वो freely जो है वो निकल सकती है. और ये जो entry and exit जो है वो short time के लिए, temporary time period के लिए होता है. Profit के base पर attract होकर के entry करते हैं और जब loss होता है तब exit कर देते हैं. And जैसे ही firm को profit मिल जाता है, profit मिलता ही रहता है continuously, तो एंट्री एंड एग्जिट जो है वो अप डाउन जो होता है वो ऑटोमेटिकली क्या हो जाता है, बंद हो जाता है. तो इस तरीके से फर्म जो है एंट्री भी कर सकती है एंड एग्जिट भी हो सकते हैं. पॉइंट नंबर फोर, परफेक्ट नॉलेज ऑफ द मार्केट. द प्रोड्यूसर, बायर, सेलर हैव द कंप्लीट नॉलेज ऑफ मार्केट इंक्लूडिंग द प्रोडक्ट अवेलेबिलिटी एंड प्रोडक्ट प्राइस. प्रोड्यूसर, बायर एंड सेलर को कंप्लीट नॉलेज होना चाहिए मार्केट के बारे में, प्रोडक्ट की अवेलेबिलिटी, प्रोडक्ट की प्राइस, इस सब के बारे में नॉलेज होना चाहिए. द प्रोड्यूसर और सेलर आर इन नॉलेज ऑफ द प्राइस एट विच द अदर प्रोड्यूसर एंड सेलर सेलिंग द प्रोडक्ट.
जिस तरीके से कंपटीशन में कई प्राइस पर गुड्स को सेल न कर सेल करना, कौन सी गुड्स को जो है सेल करना, क्वालिटीज वगैरह कैसी रखनी चाहिए, ये सब कुछ उसे पता होना चाहिए। दे ऑल्सो आर अवेयर अबाउट द क्वालिटी ऑफ द आइडेंटिकल और सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट, उसे क्वालिटी एंड आइडेंटिकल प्रोडक्ट के बारे में पता होना चाहिए। उसी तरीके से ट्रेडर जो है वो वेरियस प्राइस लेकर के जो है भेदभाव करने के लिए वो असमर्थ हो जाता है। इस तरीके से प्राइस जो है वो इक्वली देखने को मिल सकती है। पॉइंट नंबर 5, मोबिलिटी ऑफ द फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन। द फोर फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन नेमली लैंड, कैपिटल, लेबर, इंटरवीनर आर डायनामिक एंड मोबिल इन फिजिकल, प्रोफेशनल एंड यूजेस पॉइंट ऑफ व्यू। परफेक्ट कॉम्पिटिशन में गुड्स की प्राइस सेम होती है, एक जैसी होती है। उसी तरीके से रिसोर्सेज की प्राइस जो है वो एक जैसी होती है। प्रोडक्शन के रिसोर्सेज फुली डायनामिक होने के कारण लेस रिटर्न में जो है बहुत कुछ जो है वो ज्यादा माइग्रेट हो सकते हैं, और बार बार जो माइग्रेट होना पड़ता है उसको रोकने के लिए एक जैसी प्राइस या एक जैसा रिटर्न होना जरूरी होता है। उसके बाद दिया गया है नो ट्रांसपोर्टेशन एक्सपेंस, यहाँ पर लिखना जो है मैं भूल गया हूँ, सो नोट कर लीजिए, नो ट्रांसपोर्टेशन एक्सपेंस 6 नंबर का पॉइंट ये है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। Transportation expense. There are numerous buyers and sellers in a perfect competition. The expenses of transportation are normal as a compared to total expenses, so are not counted. जिसमें transportation expense जो है वो total खर्च के compare में बहुत ही small होता है, तो उस reason के कारण calculation में वो count नहीं होता है, so transportation cost इसमें zero ही माना जाता है। सो फ्रेंड्स, इसी के साथ ही आज का हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होता है। मिलते हैं नेक्स्ट न्यू क्वेश्चन के साथ, तब तक टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। थैंक यू सो मच। जय माता दी।